1 किलो कर दो। एंटॉर्क इज अ पावरफुल मशीन। नहीं एंटॉर्क है तो वो टेकिंग नो प्रॉब्लम। सो हेलो, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो आज जो टॉपिक है भाई, आज का टॉपिक मैंने निकाला है, इस एंटॉर्क में जो है टॉप स्पीड काफ़ी कम हो गई है, अराउंड 80 के है। तो भाई जिनके पास भी एंटॉर्क है तो प्लीज़ यार कमेंट करके बता दो, प्लीज़ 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 कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है इसमें, मतलब क्या प्रॉब्लम हो सकती है। मैंने काफ़ी सारे मैकेनिक्स को दिखाया है बट कोई भी इसकी कमी जो है, खामियां इसकी नहीं पकड़ पा रहा है। तो यार प्लीज़ बताना इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो भाई चटनी बनाने के लिए अभी मुझे लेना है जाके टमाटर, धनिया, हरी मिर्च। अपनों से कैसा पर्दा, पर्दा पर्दा हाँ पर्दा हाँ अपनों से कैसा पर्दा। ये टमाटर क्या रेट है? टमाटर 1 किलो कर दो। 200 देवे 200 देंगे 200। भाई एंटॉर्क में टॉर्क तो है, कुछ भी कहो। एंटॉर्क इज अ टॉर्क मशीन। एंटॉर्क इज अ पावरफुल मशीन। ओह और भाई इसकी साउंड की बात करें, इसकी साउंड तो भाई टॉप नॉच है यार। किसी एंगल से साउंड से लगता ही नहीं कि स्कूटी है, किसी एंगल से नहीं लगता है कि भाई की स्कूटी जा रही है। अच्छा एक बात बताना, ये जो मैंने माइक जो है हेलमेट के अंदर सेट करके रखा है तो मेरी वॉइस कैसी आ रही? क्योंकि पहले मैं जो वीडियोस बनाता था उसमें जो माइक है, कोई माइक एक्सटर्नल लगा के नहीं रखा था और डायरेक्ट कैमरे की वॉइस आती थी तो काफ़ी अजीब सी आवाज़ आती थी, सरसराहट की, भरभराहट की, सरसराहट, गुदगुदाहट, घबराहट। सनाट गुदगुदाहट डगमगाहट फरफराहट थरथराहट कपकपाहट हड़बड़ाहट दबदबाहट छटपटाहट फड़फड़ाहट सबगुगाहट कुलबुलाहट गुदगुदाई चिलमिलाई जैसे जैसे सरसराहट सनसनाहट। ऐसा लगता है हेलीकॉप्टर गुजर रहा है भाई। जैसे एक्सीलेटर लो वैसे ही निकल पड़ती है, मानना पड़ेगा यार। मतलब टीवीएस वालों की स्कूटी में तो भाई यही दमदार स्कूटी है। बाकी यामाहा में अगर बात करें तो यामाहा की R1, मतलब उसका जो R1 का जो इंजन है, MT ले लो या R1 ले लो, दमदार वो भी है। माइलेज प्लस पावर और प्लस फीचर प्लस ओवरऑल सारी चीज़ें फिट बैठती हैं। हाँ बस थोड़ा सा सिटिंग पोस्चर का प्रॉब्लम है R1 में भी और MT-15 में भी। MT-15 में थोड़ी सी सीट उसकी शॉर्ट हो जाती है और R15 में आपको लीन ज़्यादा होना पड़ता है और भाई बहुत बचा के चलाना पड़ता है। और ये टीवीएस एंटॉर्क को भी बहुत बचा के चलाना पड़ता है भाई, पूरा फाइबर लगा हुआ है, ज़रा सा भी गया और ऑफ रोडिंग भाई से भूल जाओ, कछुए की चाल चलोगे आप। अगर ऑफ रोडिंग आप इससे करोगे तो बहुत ही स्लो चलना पड़ेगा भाई। तो इसका जो पूरा इसमें फाइबर लगा है, ठीक है, पहली चीज़ तो पूरा फाइबर लगा है। इतनी नॉइस आती है भाई, इतनी नॉइस आती है। अगर गांव की रोडों पे निकल जाओ ना, जो खरंजे होते हैं ईंटें लगे होते हैं छोटे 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 छोटे, भाई इतना नॉइस करता है। तो भाई सब्सक्राइब कर दो यार, अभी यार सब्सक्राइबर्स बहुत कम है। प्लीज़ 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 गाइस सब्सक्राइब कर दो प्लीज़, अपने भाई को सपोर्ट करो यार। इतने कम सब्सक्राइबर्स का वीडियो बनाता हूँ, लोग पूछते हैं तो यार इंसल्ट सी फील होती है भाई। प्लीज़ यार मैं समझ सकता हूँ, एक भाई लड़का ही एक लड़के का दर्द समझ सकता है, तो भाई प्लीज़ अपने भाई को सपोर्ट करो यार, प्यार करो भाई, प्लीज़ सब्सक्राइब यार ना। भाई इसकी आवाज़ कुछ KTM की तरीके लग रही है, KTM प्लस टेम्पो। गजब बेइज्जती है। या फिर पहले टेम्पो प्लस KTM ना। हाँ वही सेम टू सेम, 19-20 का फर्क है। साले का खोपड़ी तोड़। चलो भाई
भाई पिकअप तो सही है बट हो सकता है भाई, अब मुझे ना पता चल रहा हो, ठीक है, लेकिन मेरे हिसाब से इसका पिकअप तो सही लग रहा, लेकिन ये 80 के ऊपर जाती नहीं है यार। फुल एक्सीलेटर ले लो, कुछ भी कर लो, और फुल एक्सीलेटर पर ऐसा लगता है कि इंजन इसका बाहर निकल गया है, इतनी तेज आवाज़ करता है भाई। लोग मुड़ के देखते कौन आ रहा है पीछे, इतना भयंकर आवाज़ करता है फुल एक्सीलेटर में। और 80 के ऊपर जाती नहीं, पहले 100 क्रॉस कर जाती थी, उसके बाद फिर 90 पे आई, अब 80 पे आ गई। पता नहीं क्या प्रॉब्लम है भाई। इसे कहते हैं टॉर्क। ये देखो खींचा बस आ गई। अरे टॉप स्पीड कम हो चलता है, लेकिन हाँ एक्सीलेटर लेते ही बस गाड़ी भागनी चाहिए। ये ऐसे देखो भाई साहब, ओवरटेकिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, टॉर्क है तो ओवरटेकिंग नो प्रॉब्लम। ये देखो ऐसे निकलती है भाई ओवरटेकिंग में। पावर टू वेट रेशियो काफ़ी अच्छा है इसका। ये देखो ऐसे निकलती है, बस खींचो निकलती है। तो पल्सर को भी टक्कर देती है, बस टॉप एंड में हार जाती है। इनिशियली तो भाई पल्सर वगैरह तो कुछ नहीं है इसके लिए, बट वही है ना, टॉप एंड में हार जाती है ये। और अभी तो जो नई वाली एंटॉर्क आई है 150 सीसी वाली, तो उसमें तो ABS वगैरह दिया हुआ है यार, लेकिन 125 सीसी में भी ABS आना चाहिए, और पीछे भी डिस्क के साथ ABS आना चाहिए। तो भाई आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर, लव यू टू ऑल।